तो दोस्तों आज की जो हमारी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये पॉइंट है कि जैसे कि साइलेंसर में से आवाज़ आती है टिक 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 की करके। तो ये जो आवाज़ होती है ये किस चीज़ की आवाज़ होती है? तो आज हम इस वीडियो में हम आपको यही चीज़ बताने वाले हैं कि ये जो आवाज़ आती है किस चीज़ की आती है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप लोग एक चीज़ देख लो कि हमारी जो बाइक होती है ये क्या होती है, जब ये यहाँ से हमारा सिलेंडर और एयर मिक्स पेट्रोल और एयर मिक्स होके साइलेंसर के थ्रू बाहर आता है, तो ये उसके अंदर जो जो केमिकल रिएक्शन होता है उस रिएक्शन की वजह से हमारी जो बाइक के अंदर होती है ऐसे टिक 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 की एक आवाज़ आती है। तो ये जो आवाज़ जो आती है ना, ये हमारी बाइक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करती है। बहुत से लोगों को लगता है कि टिक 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 की आवाज़ आ रही है या वॉल की आवाज़ आ रही है, इन सब चीज़ों की आवाज़ आ रही है। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये क्या होता है, जो गैसेज़ निकलती है हमारी बाइक से एग्जॉस्ट के थ्रू जो गैस निकलती है तो ये उसकी आवाज़ होती है।